الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. معزز اساتذہ کرام اور طلباء اور طالبات، اللہ تعالیٰ کا بھی انتخاب ملا ہے، اللہ نے ہمیں کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی. ہم مسلمان ہیں، ایک اللہ کی عبادت کرنے والے، اور امام الانبیاء والمرسلین خاتم النبیین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی، آپ کی سنت پر عمل کرنے والے ہیں، یہ ہمارے لیے فخر کی چیز ہے اور یہ ہمارا بہت بڑا شرف ہے، بہت بڑی عزت ہے. یہی ہمارا شرف اور عزت دنیا میں بھی ہماری کامیابی کا ذریعہ ہے اور آخرت میں بھی ہمارے لیے کامیابی کا ذریعہ ہے. دنیا میں اللہ تعالیٰ نے جتنے بھی انسان پیدا کیے، مرد ہیں، عورتیں ہیں، لڑکے ہیں، لڑکیاں ہیں، سب کو زندگی کا ایک مقصد دیا ہے کہ اس زندگی میں کامیاب ہو جاؤ، اور کامیابی کے لیے دنیا میں محنت کرے، ہر ایک اپنی بس سے کوشش کرے، محنت کرے اور اپنے اندر خوبیاں پیدا کریں، اپنے اندر اچھے اوصاف پیدا کریں، اچھے اخلاق، اچھا کردار، سچائی، امانتداری، دیانتداری، ادب، تمیز، یہ انسان کو انسان بنانے والی چیز ہے. اس لیے کہ بہت سے لوگ انسانی شکل میں جانور ہوتے ہیں، ان کی شکل و صورت تو انسانوں جیسی ہے لیکن ان کے کام جانوروں جیسے ہیں. ایسے وقت میں ہر بچے کو، ہر بچی کو چاہیے کہ اپنے آپ کو انسان بناؤ. جو سب سے پہلی تعلیم ہے ایک انسان کے لیے، پہلی تعلیم یہی ہے کہ وہ انسان بنے. اللہ نے اس کو یہ شرف بخشا ہے، انسان بنایا ہے، تو وہ انسان بن کے رہے، اپنی زبان سے، اپنے ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہ پہنچائے، ادب کے ساتھ رہے، اٹھنا، بیٹھنا، چلنا، پھرنا، سونا، جاگنا، کھانا، پینا، ایک اچھے انسان کی طرح ہو. کہ ان کاموں کی وجہ سے کسی کو تکلیف نہ ہو، ہمارے چلنے سے، ہمارے کھانے سے، ہمارے پینے سے، ہمارے اٹھنے بیٹھنے سے، ہمارے کسی بھی کام سے کسی دوسرے انسان کو، کسی بھائی کو، کسی بہن کو کوئی تکلیف نہ ہو. یہ سب سے پہلی ذمہ داری ہماری کہ ہم یہ سبق پہلے سیکھیں. یہ پہلا لیسن، یہ پہلی تعلیم ہے، یہ پہلا ادب ہے. ہم اپنے ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچا اور ہم اپنی ذات سے اپنے آپ کو بھی تکلیف نہ دیں. اس لیے کہ ہم کسی کو تکلیف دے رہے ہیں، وہ ہماری تکلیف کا ذریعہ ہے. ہم کسی کو گالی دیں گے، وہ ہم کو گالی دے گا. ہم کسی کو تکلیف دیں گے تو وہ ہم کو تکلیف دے گا. تو اپنی ذات کو بھی تکلیف سے بچانے کا راستہ یہ ہے کہ ہم دوسرے کسی کو تکلیف نہ دیں، دوسروں کو راحت دیں، دوسروں کا ادب کریں، اپنے سے جو بھی بڑے ہیں، عمر میں ہم سے بڑے ہیں،
भाई हैं, बहन हैं, अम्मी हैं, अब्बा हैं, चचा हैं, दादा हैं, नाना हैं, मामू हैं। घर के माहौल में ये लोग होते हैं। स्कूल में आ गए तो स्कूल में हमारे टीचर्स हैं, उस्ताद हैं, प्रिंसिपल हैं या प्यून हैं, बल्कि आम लोगों में से भी कोई भी हमसे बड़ा है तो उनकी इज्जत करना है, ये हमारी जिम्मेदारी है। और एक अच्छे इंसान की अलामत है जो दूसरों को इज्जत देता है, एक अच्छे इंसान की अलामत है, एक अच्छे बच्चे की अलामत है, एक अच्छी बच्ची की अलामत है कि वो अपने से बड़ों को इज्जत दें और अपने से छोटों पर शफ़क़त करें। कोई ज़रूरत है, पानी पीना है, बैठना है, तो जो छोटे हैं उनको आगे करें, उनको पहले दें, छोटों पर ये शफ़क़त है, उनको कोई तकलीफ़ न दे, उनको किसी भी तरह से परेशान न करें। ये किसी इंसान का काम नहीं है कि वो अपने से छोटों को परेशान करे, और ख़ासकर कोई स्टूडेंट्स हैं, कोई तालिब इल्म है, कोई विद्यार्थी है, तो वो उसकी शान के ख़िलाफ़ हैं, उसके लिए मुनासिब नहीं है कि वो अपने से छोटे बच्चों को, बच्चियों को परेशान करें, उनको कोई तकलीफ़ पहुँचाएँ, उनको किसी तरह से ईज़ा दें, ये हरगिज़ मुनासिब नहीं है। और ये अच्छे बच्चों की अलामत नहीं है। अपने से जो छोटे हैं उन पर शफ़क़त करें, और जो बड़े हैं उनकी उनको इज्जत दें, और उस्ताद हैं, टीचर्स हैं, उनके साथ एहतराम का मामला करें, उनके सामने ना बोलें बल्कि अदब से जवाब दें, कोई बात पूछें तो अदब से जवाब दें। एक अच्छे तालिब इल्म की अलामत है, एक अच्छे स्टूडेंट्स की अलामत है कि वो अदब से जवाब और अपने मकसद में लगे। एक समझदार इंसान की अलामत है कि वो अपने मकसद में लगेगा, मकसद से नहीं हटेगा, और जो मकसद में लगेगा वही कामयाब भी होगा, जो मकसद से हटेगा वो कामयाब नहीं हो सकता। इसलिए कोशिश करें कि अपने मकसद में लगे। मकसद स्कूल में आकर स्कूल की तालीम, यहाँ अदब एहतराम के साथ रहते हुए जो सब्जेक्ट पढ़ाए जा रहे हैं उनको अच्छी तरह से समझें, घर पर उसको देख कर आवे, यहाँ आए हैं उस्ताद पढ़ा रहे हैं, अच्छी तरह से उसको पढ़ने की कोशिश करें, समझने की कोशिश करें, और बाद में उसको देखें ताकि अच्छी तरह समझ में आ जाए। तालीम का मकसद सिर्फ इम्तिहान पास करना नहीं है, बगैर पढ़े तो चोर भी पास हो जाता है। जिसने चोरी की है, एक पैसों की चोरी करने वाला है, एक सामान की चोरी करने वाला है, और एक डेटा चोरी करता है, डेटा चोरी है, तो बगैर पढ़े तो वो भी पास हो जाता है, उसमें कोई आवड़त पैदा नहीं होती और वो किसी काम का नहीं होगा। तो हमें ऐसा नहीं करना है, अभी से ही प्राइमरी लेवल से ही चोरी करने का जहन ना हो। अगर अभी से वही नीयत है तो मेहनत नहीं करेंगे। हाँ, मुसलमान जो है वो ईमानदार होता है, अमानतदार होता है, दयानतदार होता है, सच्चा होता है, मोमिन की अलामत है तो वो सच्चा होता है। मुनाफिक के बारे में हदीस में आता है कि बात करेगा तो झूठ बोलेगा, वादा करेगा वादा खिलाफी करेगा, कि जिसके पास ईमान पक्का नहीं है मुनाफिक है। लेकिन मोमिन के बारे में कि जब वो बोलेगा तो सच्ची बात बोलेगा, सच्चाई बहुत बड़ी सिफत है। इसी स्कूल से हमें सच्चाई सीखनी है, ये बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, ये इंसान होने की अलामत है, और फिर वो इंसान मुसलमान, अल्लाह को मानने वाला, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक तालीमात पर अमल करने वाला है, तो फिर वो हर हाल में सच बोलेगा। इसलिए कि हमारे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अस्सिद्दुकु युंजी, कि सच्चाई नजात देगी, वल किज़्बु युहलिक, और झूठ हलाक कर देगा। तो हमें सच्चाई का सबक सीखना है,
रोजाना की जिंदगी में हमें सच बोलना है, अपने घर में वालिदैन के साथ, स्कूल में आ रहे हैं अपने उस्ताद टीचर से हमारी कोई बात हो रही है तो उस बात में कोई झूठी बात ना हो। झूठ बदबूदार चीज है, जैसे जूते चप्पल के साथ कोई बदबूदार चीज लग जाती है, अब वो जहां लेकर हम जाएंगे वहां बदबू आएगी, उसको लेकर घर में आएंगे तो घर में बदबू आएगी, वो जूता लेकर स्कूल में जाएंगे तो स्कूल में बदबू आएगी, वही जूता लेकर हम बाजार में जाएंगे तो बाजार में बदबू फैलेगी। ऐसे झूठ बदबूदार हैं, जहां भी हम बोलेंगे वहां बदबू फैलेगी, बुराई फैलेगी। इसलिए झूठ नहीं बोलना, सच बोलना है, सच्चाई के साथ रहना है। जो सच्चा बोल सच बोलने वाला है उसको किसी का डर नहीं होगा, सच बोलने वाले को किसी का डर नहीं, और अगर झूठ बोला है तो रोजाना डर डर के रहना होगा, और उस झूठ को साबित करने के लिए दूसरे 100 बार झूठ बोलना पड़ेगा, फिर भी वो साबित नहीं होगा। इसलिए अभी से हमें अपनी जिंदगी में एक उसूल बांध के रखना है कि कभी झूठ नहीं बोलना है, हर हाल में सच बोलना है, सच्चाई के साथ रहना है। और स्कूल की जो तालीम है उस तालीम में अगर मेहनत की है तो फिर चोरी करने की जरूरत नहीं। जो बच्चा जो बच्ची भी जो तालिबे इल्म अगर रोजाना अपनी पढ़ाई को अच्छी तरह पढ़ रहे हैं, लेसन को अच्छी तरह देख रहे हैं, स्कूल में भी ध्यान तवज्जो से पढ़ रहे हैं, घर में जाकर उसको देख रहे हैं, तो फिर ऐसे बच्चों को इतना सबक याद हो जाएगा। इसलिए कि जो निसाब है जो सिलेबस होता है वो तकरीबन बच्चों की समझ और उम्र के मुताबिक होता है, लेकिन मेहनत नहीं की इसलिए समझ में नहीं आया। अगर मेहनत कर ले तो समझ में आ ही जाता है, अगर समझ में नहीं आया तो पूछ लें, लेकिन चोरी करने का ना सोचें, तो फिर अपने बलबूते पर खड़े होंगे, अपनी मेहनत से खड़े होंगे, सच्चाई की अभी से आदत होगी तो फिर आगे जाकर भी कामयाबी जो है कदम छुएगी। ऐसे स्टूडेंट्स को कोई नाकाम नहीं कर सकता, इनको कोई टीचर फेल नहीं कर सकता, इसलिए कि खुद अपनी मेहनत और अपनी सच्चाई के साथ आगे जा रहे हैं। इसलिए इसकी कोशिश करनी है कि यहाँ रहते हुए अपने मकसद में लगना है, मकसद से नहीं हटना है। इसलिए यहाँ स्कूल में क्लास में भी तवज्जो से बैठें, ध्यान से सुने, और पूरी तैयारी के साथ घर से आवें, यहाँ आकर पूरी मेहनत कर लें तो फिर इंशाल्लाह कामयाब हो जाएंगे। यहाँ के माहौल में अदब बनाए रखें, बेअदबी न करें, खेल कूद में अपना वक्त ज़ाया न करें, बल्कि पूरे अदब के साथ एहतराम के साथ अपने औकात यहाँ पर गुजारें। दूसरे बच्चों को भी बच्चियों को भी हमसे कोई तकलीफ़ ना हो इसका खास ख्याल करें, और अपनी तालीम के साथ साथ अपने अखलाक को भी संवारना है, एक बेहतरीन इंसान बनने की कोशिश करनी है। हम अच्छे इंसान हैं, अच्छे और अच्छे से अच्छे हैं। हर काम में ये बात जहन में रहनी चाहिए कि हमें अच्छा करना है और अच्छा से अच्छा करना है। अच्छा पढ़ना है, अच्छा से अच्छा पढ़ना है, अच्छा लिखना है, अच्छा से अच्छा लिखना है। कोई भी काम कर रहे उससे हर काम में खूबी पैदा होगी और हुस्न पैदा होगा। आदमी सिर्फ अच्छे कपड़ों से अच्छा नहीं बनता, अच्छा खाने से अच्छा नहीं बनता, उससे तो इंसान की जिस्म की ज़रूरत पूरी हो रही है, लेकिन इंसान जो है अच्छे कामों से अच्छा बनता है। अच्छे काम किए, अच्छा लिखना सीखा, अच्छा पढ़ना सीखा, अच्छा समझे हैं, अच्छे अखलाक हैं, अच्छा किरदार है, ये अच्छाई की अलामतें हैं। इसलिए इसकी दिन ब दिन रोज़ाना कोशिश करें कि हम अच्छे बने, अच्छे से अच्छे बने, अपनी तालीम में भी,
अपने अखलाक में भी, अपने किरदार में भी, अपने ईमान में भी, अपनी इबादत में भी, अपनी खिदमत में भी, हर काम में इसकी कोशिश कर। यही उम्र है इन चीज़ों को हासिल करने की। अगर ये उम्र जो है ज़ाय हो गई या इस उम्र में अच्छाइयाँ नहीं सीखी तो बुराइयाँ अपने आप आ जाएगी। कांटे उगाने नहीं पड़ते, कांटेदार दरख्त अपने आप उग जाते हैं, लेकिन फलदार दरख्तों को उगाना पड़ता है और उगाकर उसकी हिफाजत करनी पड़ती है। फलदार दरख्तों की बड़ी सेवा करनी पड़ती है, हिफाजत करनी पड़ती है, तब जाके वो परवान चढ़ते हैं। फिर परवान चढ़ने के बाद उस पर जब फल आते हैं तो फिर हिफाजत करनी पड़ती है, हर वक्त उसकी हिफाजत करनी पड़ती, तब जाके वो फल खाने के काबिल बनते हैं, वो आम चूसने के काबिल बनते हैं, और वो फल जो है फिर सप्लाई होते हैं, बाहर जाते हैं, दुनिया के मुल्कों में जाते हैं। तो इसलिए अपने अंदर अच्छाइयाँ पैदा करने के लिए मेहनत है, बुराइयों के लिए कोई मेहनत नहीं। इस वक्फे में, इस अरसे में जो है इसी की कोशिश करें कि अपने अंदर अच्छाइयाँ पैदा हो, खूबियाँ पैदा हो, भलाइयाँ पैदा हो, सच्चाई, अमानतदारी, दयानतदारी, अच्छी इबादत, अच्छे अखलाक, अच्छी खिदमत, अच्छा लिखना पढ़ना। ये उसी वक्त होगा जब पाबंदी होगी, स्कूल के अवकात में यहाँ की पाबंदी करें, मदरसे के अवकात हैं तो वहाँ की पाबंदी करें, नमाज के अवकात हैं तो नमाज की पाबंदी करें, खाने पीने का वक्त है तो खाने पीने की पाबंदी करें, और सोने का वक्त है, आराम का वक्त है तो आराम की पाबंदी करें। बचपन से अगर ऐसी आदत बनाई कि हर काम के लिए कोई वक्त है और हर वक्त के लिए कोई काम है, हर काम के लिए कोई वक्त है और हर वक्त के लिए कोई काम है, कोई वक्त हमारा खाली नहीं है, कोई वक्त खाली नहीं। इस वक्त चूँकि लिखना पढ़ना है तो लिखने पढ़ने पर मेहनत करें ताकि अच्छी तालीम लें, अच्छा लिखना पढ़ना सीखें। इसलिए स्कूल के अवकात में स्कूल की पाबंदी करें, वक्त पर आ जाए। रात में अगर आराम कर लिया है तो सुबह बशाशत के साथ आप स्कूल आ सको, बशाशत के साथ यहाँ पर सबक पढ़ सकोगे। और रात में अगर देर तक जागते रहे हैं, कभी नानी के घर हैं, कभी खाला के घर हैं, कभी दादी के घर हैं, कभी फूफी के घर हैं, फिरते ही रहे हैं हफ्ते भर, रात सोने में देर हो जाएगी, सुबह उठने में देर हो जाएगी, ना लेसन कंप्लीट होगा तो फिर आकर झूठ बोलना पड़ेगा, इम्तिहान में चोरी करनी पड़ेगी। इससे बेहतर है कि अपने घर पर रहें, अपनी अम्मी को भी समझाएं, अम्मी से भी बात करें, रोज़ाना अपने घर रहें, स्कूल के बाद घर जाएं, शाम का वक्त है, अपने घर में नमाजों की पाबंदी करें और लिखने पढ़ने की कोशिश करें, घर में जो लेसन है मदरसे का, स्कूल का, उसको पूरा करें ताकि अच्छी तालीम मिले। ये मेहनत का ज़माना है, घूमने फिरने का वक्त नहीं है। रोज़ाना थोड़ी देर वर्जिश या खेल का तय कर लें, असर के बाद थोड़ी देर खेल लिए, थोड़ी देर वर्जिश कर लिया, आधा घंटा घंटा, उसके बाद जो है नमाजों की पाबंदी करते हुए जो होमवर्क हैं मदरसे का, स्कूल का, उसको घर पर रहकर पूरा करें, वक्त पर खाना खा लें और अच्छी खुराक खाएं। हाँ, अच्छी खुराक जो घर में पका हुआ खाना है, घर में अम्मी ने बनाया है, बहन ने बनाया है, दादी ने पकाया है, उन्होंने अच्छी चीज़ें ली हैं बाज़ार से, अच्छा सामान खरीदा है, अच्छी तरह पकाया है उन्होंने, तो घर का खाना खाएं, अल्लाह का नाम लेकर खाएं, बैठ कर खाएं, बिस्मिल्लाह बोल के खाएं, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीक़े पर खाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम दी, जब भूख लग जाए तब खाएं और थोड़ी भूख बाकी हो तो खाना छोड़ दें, पूरा पेट भर के ना खाएं, उसमें सेहत है, तंदुरुस्ती। और घर के खुराक खाएं, घर का खाना खाएं, अपने घर में ज़्यादा रहें, स्कूल मदरसे के बाद का जो वक्त है उसको अपने घर में गुजारें, ताकि हम अपनी पढ़ाई पर, अपनी तालीम पर, अपने अखलाक पर, अपने किरदार पर कुछ मेहनत कर सकें। खेलकूद में
या जो सोशल मीडिया के जो ज़राए हैं उसमें अपना वक्त ज़ाया ना करें, उससे अपने आप को बचाएं। इसमें नफ़ा कम नुकसान ज़्यादा है, नफ़ा कम नुकसान ज़्यादा है, कम लोगों को फ़ायदा है, ज़्यादा को नुकसान। मोबाइल के जो ज़राए हैं उससे अपने आप को बचाएं। छपड़ी लेकर बैठें, किताब लेकर बैठें, बुक लेकर बैठें, पेन लेकर बैठें, मोबाइल लेकर ना बैठें, लैपटॉप लेकर ना बैठें, पेन लेकर बैठें, हाथ से लिखें और चौपड़ी से किताब से पढ़ें, उससे ज़्यादा अच्छी मेहनत हो, उसमें नफ़ा कम नुकसान ज़्यादा है। थोड़ी देर लेसन चलेगा, बाकी और पता नहीं क्या शुरू हो जाएगा। इसलिए ज़्यादा मेहनत करें, अपने घर में रहते हुए अच्छी तरह असबाक की तैयारी करें, लेसन तैयार करें और रात में जल्दी आराम कर लें, सुन्नत के मुताबिक सोए, वुजू करके सोए, बावजू सोए, दुआएं पढ़कर सोए, ताकि हिफाजत रहे, फितनों से हमारी हिफाजत रहे, शैतान से हमारी हिफाजत हो जावे और दूसरी बलाओं से मुसीबतों से हिफाजत हो जावे। इसके लिए बावजू सोए, नमाजों की पाबंदी करते हुए रात में जल्दी आराम करें, वुजू बनाकर सोएं और दुआएं पढ़कर सोएं, आयतल कुर्सी पढ़ के सोएं, तस्बीह फातिहा पढ़ के सोएं और इंसानों की तरह लेटें, जानवर की तरह ना सोएं, हाँ इंसानों की तरह सोएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाहिनी करवट लेटते थे, चमड़ी तरफ, और अच्छी तरह से अपनी नींद पूरी करें। वक्त पर सो जाओगे, नींद पूरी हो जाएगी, सुबह जल्दी उठ जाओगे। सुबह का वक्त पढ़ने के लिए भी अच्छा वक्त है, रात में आराम हो गया है, पूरा जिस्म ने भी राहत ले ली है, दिमाग को भी राहत मिल गई, अब सुबह का वक्त पढ़ाई का है। नमाज के वक्त में नमाज पढ़ लें, उसके बाद अपना जो पढ़ना है पढ़ें, तैयारी करें, स्कूल आने से पहले स्कूल की तैयारी कर लें, मदरसा जाने से पहले मदरसे की तैयारी करें, ताकि वहाँ जाकर हम इत्मीनान के साथ अपने असबाक, अपने लेसन पढ़ सकें। इसलिए बच्चों से, बच्चियों से हमारी गुजारिश है कि इन तमाम चीज़ों की पाबंदी करते हुए अगर इस उम्र में आपने अपना वक्त गुजारा है तो आपने अपना वक्त मकसद में गुजारा है, अच्छी तालीम मिलेगी। और ये तालीम से गरज माल नहीं है, एजुकेशन और तालीम जो है पैसों के लिए नहीं, माल कमाने के लिए नहीं, ये डिग्री के लिए नहीं, ये कुर्सी के लिए नहीं, ये तालीम इंसान बनने की तालीम और ये तालीम इंसानियत की सेवा करने की तालीम। ये तालीम हासिल करके हम खुद इंसान बन जाएं और ये तालीम हासिल करके हम इंसानियत की खिदमत करेंगे। जो सब्जेक्ट पढ़ेंगे और जो फ़न सीखेंगे उस फ़न के ज़रिए से अपनी भी खिदमत करेंगे, अपने वालिदैन की खिदमत करेंगे, अपने भाई बहनों की खिदमत करेंगे, अपने कौम की खिदमत करेंगे और पूरी इंसानियत की खिदमत करनी। इसलिए अपनी अच्छी नीयत अभी से बनाओ, चाहे डॉक्टर बने, वकील बने, टीचर बने, इंजीनियर बने या और कोई फ़न हासिल करके कोई भी फ़न सीखे, वो हम माल कमाने के लिए नहीं पढ़ रहे हैं, शोहरत हासिल करने के लिए नहीं पढ़ रहे। अगर अच्छा पढ़ा है तो शोहरत तो उसके साथ चिपकी हुई है, अगर अच्छा पढ़ा है तो शोहरत उसके साथ, अगर लेकिन शोहरत के लिए पढ़ा है तो अच्छा पढ़ेगा नहीं, चोरी करेगा, जाली सर्टिफिकेट बना लेगा, तालीम नहीं होगी शोहरत होगी। और अगर तालीम अच्छी हुई है तो इज्जत अपने साथ साथ आएगी और जो मुकद्दर की रोज़ी है वो अल्लाह के वहाँ दे है, अल्लाह के वहाँ से अपने बंदों की रोज़ियाँ दे है। इस वक्त आप कमाते नहीं हैं, जितने बच्चे हैं कोई कमाता नहीं, लेकिन आपकी मुकद्दर की रोज़ी अल्लाह के वहाँ है। आपके अब्बा बाद में खाते हैं, पहले आपको खिलाते हैं, आपकी अम्मी बाद में खाती हैं, पहले आपको खिलाती हैं, वो आपकी रोज़ी है। आपके अब्बा नए कपड़े कम सिलवाते हैं, आपके ज़्यादा सिलवाते हैं, आपको फैसिलिटी ज़्यादा मिली है घर में, ये आपकी रोज़ी है जो बगैर कमाई आपको मिल रही है। आप में से बहुत से वो होंगे जिनकी लाखों की प्रॉपर्टी हो गई हालांकि आप कमाने नहीं गए, आपके बाप ने, आपके दादा ने, आपके परदादा ने, आपके नाना ने मेहनत की थी, वो आपकी रोज़ी है। तो हम माल कमाने के लिए नहीं पढ़ रहे, शोहरत हासिल करने के लिए नहीं पढ़ रहे,
और कुर्सी के लिए नहीं पढ़ रहे हैं, डिग्री के लिए नहीं पढ़ रहे हैं। अगर इन चीजों के लिए पढ़ रहे हैं तो किसी भी तरह पढ़ लेंगे, सच बोलकर, झूठ बोलकर, धोखा देकर, गबन करके भी। लेकिन अगर हम अच्छे औसाफ हासिल करने के लिए, अच्छे इंसान बनने के लिए, अपनी और इंसानियत की खिदमत करने के लिए हम पढ़ रहे हैं, तो फिर पढ़ाई पर ध्यान दें, पढ़ाई पर तवज्जो दें, खेलकूद में ज़्यादा ना लगें, मोबाइल और सोशल मीडिया का इस्तेमाल ना करें, और अपनी तालीम के अलावा के अवकात अपने घर में रहें, सुबह शाम थोड़ी देर वर्जिश कर लें ताकि जिस्म तंदुरुस्त रहे, और वो तंदुरुस्ती भी इसलिए है ताकि अच्छा पढ़ सकें, अल्लाह की अच्छी इबादत कर सकें, और अपनी, अपने वालिदैन की, अपने कौम की और इंसानियत की अच्छी खिदमत कर सकें। इस नीयत से थोड़ी वर्जिश करें, खेल खेलने के लिए नहीं है, खेल जो है वो वक्त बर्बाद करने के लिए नहीं है, खेलना जो है वो शौक के लिए नहीं है, खेल का असल मकसद जो है वर्जिश, एक्सरसाइज है, कसरत है, कि जिस्म को अच्छी वर्जिश हो जावे, एक्सरसाइज हो जाए, कसरत हो जावे, ताकि जिस्म तंदुरुस्त रहे, तवाना रहे, दिमाग भी जो है वो हेल्थी रहे, और पूरा जिस्म और बॉडी भी जो है तंदुरुस्त और हेल्थी रहे, ताकि हम दूसरे सारे काम अच्छी तरह कर सकें। इसलिए अपनी सेहत, अपनी तंदुरुस्ती का भी ख्याल करें, इसके लिए थोड़ी वर्जिश करनी है, तो फिर उस वर्जिश में जो है लड़ाई झगड़ा नहीं होगा, उस वर्जिश में हम अपने वक्त का ख्याल करेंगे, ये वर्जिश की वजह से, खेल की वजह से हमारी पढ़ाई आगे पीछे ना हो, हमारा आराम आगे पीछे ना हो, हमारे खेलने से किसी को तकलीफ़ ना हो, कि घर में खेलना शुरू कर दिया, माँ बाप को परेशान किया, मोहल्ले में खेलना शुरू कर दिया, मोहल्ले वालों को परेशान कर दिया, बल्कि खेल खेलने की जगह है, वर्जिश करने की जगह है, तो उस जगह पर वर्जिश कर लिया, अपना खेल खेल लिया, ताकि खुद तंदुरुस्त रहकर अल्लाह की अच्छी इबादत करें, अपनी, अपने वालिदैन की, अपने कौम की और पूरी इंसानियत की अच्छी से अच्छी खिदमत कर सकें। इस नीयत से थोड़ी वर्जिश करें, ये करने के काम हैं, इन करने के कामों में अगर लग गए तो न करने के कामों से बच जाओ, घूमने फिरने से और आवारा गर्दी से और अपना वक्त बर्बाद करने से और ऐसे ज़राए जहाँ बिगड़ने के ज़्यादा खतरात हैं, ऐसे ज़राए में मशगूल होने से हिफाजत हो जाएगी। इसलिए तमाम बच्चों बच्चियों से हमारी गुजारिश है कि अपने वक्त को मकसद में लगा, मकसद से हटकर और कोई काम में भी अपने आप को मशगूल न करें, और मकसद जैसे मैंने कहा यही है कि अच्छी तालीम लेना है ताकि अच्छे इंसान बने, और अच्छे इंसान बनना है ताकि अल्लाह की अच्छी इबादत करें, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इत्तिबा करें, और पूरी इंसानियत की हम अपनी जान से, अपने माल से और अपनी सलाहियतों से अच्छी खिदमत कर सकें, इसकी कोशिश करें। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए। असातिज़ा से भी हमारी गुजारिश है कि आप ये कुर्बानी दे रहे हैं, बच्चों के पीछे अपना वक्त लगा रहे हैं, खपा रहे हैं, तो हमारी भी इसमें नीयत खिदमत ही की रहे कि खिदमत हो। आपका ये पढ़ाने का बदला तो कौन दे सकता है, क्या बच्चे अखलाक सिखाएंगे, बच्चों का अच्छा किरदार बनाएंगे और बच्चों पर मेहनत करके उनकी ज़िंदगी बनाएंगे, तो इसका बदला तो दुनिया में कोई नहीं दे सकता, अल्लाह ही बदला देगा दुनिया में भी आखिरत में। तो इसलिए हमारा भी, हमारे मकसद पर जहन रहे, हमारा जहन भी इधर उधर न हो, और हम पूरी हमदर्दी के साथ, पूरी खैरखाही के साथ, पूरी मोहब्बत के साथ, जो उसलूब है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, कि आपने अपनी उम्मत को और अपने उम्मत के दीन लेने वालों को, इल्म लेने वालों को, पढ़ने वालों को आपने बड़ी मोहब्बत के साथ दीन दिया, बड़ी मोहब्बत के साथ आपने तालीम दी, बड़ी मोहब्बत के साथ आपने अखलाक सिखाए, किरदार सिखाया, तो आपके साथ रहने वाले छोटे छोटे बच्चे भी जो थे वो बड़े इंसान बन गए, अपने अखलाक की वजह से, अपने किरदार की वजह से, अपनी खिदमत की वजह से, अपनी इबादत की वजह से, और मुख्तलिफ जौहर उनके अंदर पैदा हुए, ऐसे जौहर पैदा हुए कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पौनी दुनिया पर हुकूमत की, पौनी दुनिया पर हुकूमत की, और बेहतरीन निज़ाम हुकूमत चलाया है उमर, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आपकी तरबियत हुई, और ऐसे ऐसे जनरल कर्नल पैदा हुए आपकी तरबियत, और ऐसे ऐसे गवर्नर पैदा हुए जिन्होंने पूरे पूरे स्टेट कंट्रोल किए और पूरी इंसानियत की खिदमत की, और खुद कोई फ़ायदा नहीं उठाया, जो असल चीज़ है कि बेलौस खिदमत करने वाले सहाबा तैयार हुए, हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत खालिद इब्ने वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु,
ऐसे बेलोस लोग तैयार हुए, हज़रत हसन रदी अल्लाह, हज़रत हुसैन रदी अल्लाह, ऐसे बेलोस इंसान तैयार हुए जिन्होंने अल्लाह की इबादत भी की, इंसानियत की खिदमत की, और जो ज़िंदगी के मुख्तलिफ फील्ड में, मुख्तलिफ शोबों में, सामाजिक शोबों में भी और सियासी शोबों में भी उनकी बेहतरीन खिदमात हैं, इसलिए उनको पढ़ना चाहिए। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पाक को भी और इनकी जो हयात और ज़िंदगियाँ हैं, हज़रत अबू बकर, उमर, उस्मान, अली रदी अल्लाह अन्हु और दीगर सहाबा रदी अल्लाह अन्हु की ज़िंदगियों को पढ़ना चाहिए, ताकि हमें भी उनकी ज़िंदगी से सबक मिले और हमें भी अपनी ज़िंदगी का मकसद समझ में आवे। और उसी नीयत के साथ हमें इन बच्चों को भी तैयार करना है, इन बच्चों को भी तैयार करना है। आपके पास रहकर आपकी अज़वाज मुतहरात और आपकी मुबारक बेटियाँ और उम्मत में ऐसी सहाबियाँ जिनकी बड़ी बड़ी खिदमात, उनको पढ़ना चाहिए, ताकि हमारे पास रहने वाली पढ़ने वाली बच्चियाँ जो हैं उसी अंदाज से परवान चढ़े और हम उनको वो फिक्र दे सकें जो हम आपकी हयात तैयबा से और आपके खुलफाए राशिदीन की हयात से और आपके सहाबा की ज़िंदगी से और आपकी अजवाज और आपकी मुबारक बेटियों की और सहाबियात की ज़िंदगी से जो चीज़ हम लेंगे वो इनको देंगे। लेना देना है वो, वहाँ से हमें लेना है और अपने इन स्टूडेंट्स को, अपने बच्चों बच्चियों को देना है, ताकि ये भी जो हैं उन्हीं की तरह दुनिया में चमके, कि जैसे वो दुनिया में चमके, उनके नाम रोशन हुए और उन्होंने बेलोस पूरी इंसानियत की खिदमत की है। उन्होंने अपने भूखे रहकर दूसरों को खिलाया है, पैसे रहकर पिलाया है और अपने ज़ाती अगराज से बालातर होकर, बल्कि अपने तमाम तर अगराज को कुर्बान करके दूसरों की ज़रूरतों को, हाजतों को पूरा किया है और पूरी इंसानियत के साथ खैरखाही की। यही वजह हुई कि उनके अखलाक और उनकी खैरखाही से मुतासिर होकर दुनिया के इंसानों ने, दुनिया के इंसानों ने उनकी हुकूमत में रहना पसंद किया कि आप हमारे मुल्क में, आप हमारे इलाके में जो है आए और आपके ताबे रहकर हम ज़िंदगी गुजारें। इसलिए टीचर्स हजरात से भी गुजारिश है कि इसकी कोशिश करें, इन चीज़ों की पाबंदी के साथ हम खुद भी अपनी ज़िंदगी गुजारें और इन बच्चों के साथ पूरी खैरखाही और मोहब्बत के साथ ये चीज़ें उनको देने वाले बने। अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए। सुभानअल्लाह वबिहमदिही, सुभानअल्लाह वबिहमदिही, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वअस्तग़फिरुक वअतूबु इलैक। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून।